तो दोस्तों जैसा आप देख पा रहे हो, ये है मेरे एक्सॉर के राइडिंग वाइपर ग्लव्स, जो वैसे तो काफ़ी कंफर्टेबल है। इसके अंदर दो दो स्लाइडर्स भी मिलते हैं, टच कंपेटेबल भी है, और इसके अंदर वेलक्रो स्ट्रैप भी आती है, और अंगूठे के पास थोड़ा सा फॉर्म भी है जो एक्स्ट्रा कंफर्ट देता है। इसको गर्मी में सर्दियों में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, और अच्छा है प्राइस के हिसाब से। ये मुझे पड़ा था 3,000 का। अगर आपको चाहिए तो दुकान पे जाओ, मैं कोई लिंक तो देने वाला नहीं हूँ।